everyone, welcome back to my YouTube channel. My name is Alishma और आज हम लोग जा रहे हैं फाइनली वो दिन आ गया है। 1 वीक पूरा गुजर चुका है। आज हम लोग जा रहे हैं शानसी को लेने के लिए, क्योंकि शानसी कैंपिंग पे गई थी गर्ल गाइड की। तो पहले थी 9:30 मुझे पिक कर लो। अच्छा 9 o'clock उसने कॉल की और कहा कि 9:30 पिक कर लो। एंड हम तो आपको पता है सो रहे थे, हमारे पास सोने के अलावा काम ही नहीं है। और वैसे भी सैटरडे है लेकिन फिर भी हम इतने बजे तक सो ही रहे होते हैं। तो अगर स्कूल जाए तो होता है, वरना अगर छुट्टी हो तो हम कभी भी नहीं उठते। तो हमने मामा ने हमें उठाया, हम जल्दी रेडी हुए, हमने तैयार हुए, उसके बाद हम निकल चुके हैं उसे लेने के लिए। और कितने मिनट की ड्राइव है? 30 मिनट्स 30 लेस। अच्छा पता है, जितने की भी ड्राइव है हम अभी पहुँच जाएंगे और उसे पिक करते हैं और आप लोग को दिखाते हैं कि उसका टूर कैसा रहा है, 1 वीक कैसा गुजरा है। तो लेट्स सी। और हमने उसे बहुत मिस किया। यस, हमने उसे बहुत ज़्यादा मिस किया है। ऐसे लग रहा था मैंने उसकी वजह से एडिट्स बनाए हैं। Can you believe that? Seriously? Yeah, I did and I posted that on my status as well. Okay, तो इन्होंने मेरे से स्टेटस हाइड किए हुए हैं। कौन अपनी बहन से स्टेटस हाइड करती है, जरा उसके बारे में बताएं। मेरे स्टेटस कुछ लोगों को शो होता है, तो यार कुछ लोगों पे मैं भी तो आती हूँ ना। बहरीन ने भी मुझसे स्टेटस हाइड किए हुए। तो गाइस हम पहुँच चुके हैं फाइनली गर्ल गाइड कैंपिंग पे और अभी हम जाएंगे और यहाँ हम अपनी स्नैप्स ले रहे हैं क्योंकि हम बहुत बोलो। लेट्स गो। ये देखिए कुछ बच्चे चाह रहे हैं। अब हम अपनी बहन शांति को देखेंगे। शांति की आवाज़ तो आ रही है। शांति तुमने हमें इतना याद किया। मैंने देखा था ये हमला की मम्मा तो आप लोगों के सामने शांति को हम देख रखे हैं। शांति अपनी दोस्त को ड्रॉप करने के लिए गई है और अब हम उसका सामान पिक करेंगे। तो यार हम सो हैप्पी, मैंने बहुत याद किया। ये देखिए शांति। चलो हमारे साथ में वहाँ पे कैंटीन हट टाइप बना हुआ था। मैं वहाँ गई, मैंने उसे सारी हमने लेस लिए, मैंने चॉकलेट ली और साथ में मैंने ड्यू ली थी। जब तुम लोग आए थे ना वो चॉकलेट वगैरह दी थी मैंने, तो मेल्ट नहीं आई। चलो ठीक। तो शांति F9 आई थी और हम शांति थे F9 भी मिलने गए थे और बहुत ज़्यादा मज़ा आया था। अब हम लोग अंदर आए हैं, मतलब कैंपिंग वाली साइड पे आ गए ताकि शांति के फ़ोटोज़ बना सके, क्योंकि मैं फ़ोन नहीं लेके गई थी। अलाउंस किया ब्रो। देख लो मेरे बगैर घर सुना खलास। हमने आखिर जो कैंप फायर के लिए चीज़ें रखी थी और सारी खाली। मिस इम्तियाज़ मुझे 100 रुपीज़ दी। स्वीट थी। क्यों? पता नहीं, मैंने उनको बोला नहीं, उन्होंने कहा ज़रूर लो। ये मिस इम्तियाज़ की पिक है। एक आयशा मिस इम्तियाज़ वही जिनकी मिली नहीं। चलो अभी और सामान खाएं या यहीं छोड़ के जाते हैं। मुझे सीटी की आवाज़ से खा रही है। Guys, bye bye to this beautiful place and finally शांति घर आ रही है। Thank God। शानू आगे बैठोगे पीछे? आगे obviously। पीछे बैठ जाती है ऐसे। आज से आगे बैठने दे रही वरना कभी। Let's go to the food। So guys अभी हम आए कुछ खाने के लिए, क्योंकि खाने के अलावा हमारा गुजारा नहीं है और सुबह हमने ब्रेकफास्ट भी नहीं किया था। तो अब हम बहुत ही मज़े की चीज़